तर्ज़े जिंदगी में बस तब्दीलियां करके भी हम खराटों की शिद्दत में कमी कर सकते हैं। सेहत बख्श ग़िज़ा का इस्तेमाल करें, वर्जिश करें, अपना वजन कम करें, नशावर चीज़ों का इस्तेमाल ना करें, ज़्यादा ठंडी चीज़ों का इस्तेमाल ना करें, ब्लड प्रेशर और शुगर को नॉर्मल रखें, सोने से पहले नाक को साफ करें और गर्म पानी के गरारे करें। अगर हो सके तो नेज़ल स्प्रे का इस्तेमाल करें और इसके अलावा नोज स्ट्रिप का इस्तेमाल करें। इसको लगाने से आपके नोस्ट्रल यानी नाक के होल खुल जाते हैं और सांस लेने में आसानी होती है। चारपाई या बेड का सराहना ऊंचा रखें, करवट से लेटें, मोटा तकिया कभी इस्तेमाल ना करें, ऊंचे कॉलर की कमीज पहने ताकि गर्दन सीधी रहे। अगर आप ज्यादा खराटे ले रहे हो तो आपके साथी को चाहिए कि आपको करवट दिला दे, गर्दन सीधी कर दे और सर के नीचे से तकिया निकाल दे